तो गाइस इतनी तेज हवा चल रही है, बाल में मेरे उड़ रहे हैं और ठंडी ठंडी चिल्ड हवा चल रही है। और क्यों हवा चल रही है भाई, आपको 2 सेकंड बाद पता चलेगा कि ये हवा क्यों चल रही है। तो देखो भाई, इतना प्रेशर आ रहा है ना, वहाँ से ऊपर से पानी गिर रहा है, वो ऊपर से नीचे। तुम मजा आ गया भाई, एकदम तरह तुम्हारा भाई नीचे नीचे गया था एकदम वाटरफॉल के नीचे। भाई पैसे वसूल हो गए एकदम मस्त वाला पानी, सामने का व्यू एक नंबर, और क्या चाहिए बंदे को। और जहाँ पे है हम